कैमरा एक उदास लड़की को दिखाता है जो अकेले छत पर बैठी है। बारिश हो रही है हल्की हल्की। लड़की के हाथ में एक पुराना फोटो है, किसी अपने की याद में खोई हुई। अचानक एक गली की छोटी सी भीगी बिल्ली पास आ जाती है। लड़की पहले अनदेखा करती है, फिर बिल्ली धीरे से उसके पैरों से लिपट जाती है। लड़की थोड़ा मुस्कुराती है, वह अपने दुपट्टे से बिल्ली को पोंछती है और गोद में उठा लेती है। बिल्ली हल्की सी मीठी म्याऊं करती है। अब दोनों कमरे में हैं। लड़की बिल्ली को दूध पिला रही है और पहली बार खुलकर हंसती है। पहले की